अस्सलाम वालेकुम। टॉप 10 मार्केटिंग की जानिब से मैं हूं सरदार दानियाल खान। आज फिर न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। स्क्रीन के ऊपर एक वीडियो आप देख रहे हैं, ये है ओवरसीज़ ब्लॉक जो कि अर्ली बर्ड ब्लॉक में रिसेंटली लॉन्च हुआ है। उसके 2 कटिंग्स हैं, 7 मरला और 14 मरला की। इसकी एडजस्टमेंट डिटेल्स जो हैं वो अभी आपसे मैं शेयर नहीं कर सकता। वो आप स्क्रीन पर देखे नंबर पर रब्ता करके मेरी प्रोफेशनल टीम से इसकी एडजस्टमेंट के हवाले से पूछ सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर जो वीडियो शो कर रहा हूँ ये साइट विज़िट है आपका, ये लोकेशन है। डेवलप एरिया में ये छोटा सा एक ब्लॉक लॉन्च किया गया है। बेसिकली इसके अगर लोकेशन की बात की जाए, फ़िलहाल जो है मैं आपको पुराने मैप के ऊपर इसको समझा देता हूँ। जहाँ पे पहले 5 मरला कमर्शियल थे ना, उसको ख़त्म करके ये 7 मरला और 14 मरला की जो डील है वो लॉन्च की गई है। यानी कि जहाँ पे पहले कमर्शियल थे वहाँ पे 5 मरला कमर्शियल लॉन्च होना था, वहाँ पे 7 मरला और 14 मरला उन्होंने लॉन्च कर दिया। तो ज़ाहिर सी बात है, जब कमर्शियल उन्होंने लॉन्च करना था, वहाँ पे कमर्शियल हब बनाना था, तो उसकी स्ट्रीट्स, उसकी डेवलपमेंट, उसकी जो मतलब स्ट्रीट्स थी वो ज़्यादा वाइड थी। उन्होंने कमर्शियल के हिसाब से उस एरिया को डेवलप किया था, लेकिन सोसाइटी ने अब उसको 14 मरला और 7 मरला में कन्वर्ट कर दिया। तो यानी कि ये एक बड़ा ज़बरदस्त और बड़ा ही खूबसूरत इलाका बन गया है डेवलपमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, गलियों के पॉइंट ऑफ व्यू से। यानी कि अब इसकी बात की जाए अगर लोकेशन की, तो मैप के ऊपर लोकेशन जो है वो शेयर कर रहा हूँ। पहले जहाँ पे 5 मरला थे, अब वहाँ पे ये 7 मरला और 14 मरला कन्वर्ट हो गए हैं। इसका जो न्यू मैप जैसे ही आता है इंशाल्लाह मैं आप लोगों से वीडियो बना के भी शेयर कर दूंगा, और जो लोग मेरे साथ व्हाट्सएप के ऊपर कनेक्टेड है तो वो मुझसे वहाँ पे भी मांग सकते हैं। तो यहाँ पे जो है वो गेट नंबर 2 से भी इसकी एंट्रेंस है, और जो नया मैप आ रहा है उसमें गेट नंबर 3 की एंट्रेंस डाली गई है। इंशाल्लाह ताला जैसे ही गेट नंबर 3 होगा वो बिल्कुल डायरेक्ट इसी ब्लॉक में एंटर होगा। यानी कि गेट नंबर 3 से जो एंट्री वो लोग इस वक्त ऐड कर रहे हैं वो डायरेक्ट इसी ब्लॉक में आएगी। तो इंशाल्लाह ताला जो है ना वो भी आपको इंशाल्लाह जैसे ही मैप आता है मैं शेयर करता हूँ। देखिए, मेरी अल्हम्दुलिल्लाह ट्रैक रिकॉर्ड है, मैंने कभी भी किसी भी फजूल डील में काम नहीं किया। मैंने कभी भी ऐसी बात यूट्यूब पे आकर अपने क्लाइंट्स से शेयर नहीं की जिसमें क्लाइंट्स का नुकसान हो। बात वही है, जैसे इसकी एडजस्टमेंट आती है मैं शेयर करता हूँ, तो वही लोग इस डील में आए जिनको ये डील सूट करे। फिर एक दफ़ा रिपीट कर देता हूँ, हर वीडियो में रिपीट किया हुआ है कि डील किन लोगों को सूट करती है। यानी कि जिसकी एडजस्टमेंट भी नियर हो, 1-2 लाख कम ज़्यादा हो, ठीक है, तो वो बंदा इस डील में। अब हमारे यहाँ क्या करते हैं कि जिसकी एडजस्टमेंट फॉर एग्जांपल 20 लाख रुपए रख दी गई है, तो उसकी फ़ाइल में 30 लाख रुपए पेड, तो वो भी इस डील में आ जाता है। वो वक्ती तौर पे अपना मामला सॉल्व तो कर लेता है, लेकिन हकीकत यही है कि वो एक चीज़ 10 लाख रुपया महंगी ले रहा है। जब वो एक चीज़ 10 लाख रुपया महंगी लेगा, बाकी लोग अगर प्रॉफिट पे भी आ जाएंगे तो वो बेचारा 10 लाख रुपया लॉस पे होगा। तो ऐसी डील नहीं लेनी चाहिए, उसके बिल्कुल भी मैं हक में नहीं हूँ। इसके अलावा वो लोग जो इस साउथ के स्टार्टिंग वाले एरिया में प्लॉट लेके बैठे हुए, या उनका रेगुलर प्लॉट है या फुल पेमेंट बेस पे लिया, बी ब्लॉक के स्टार्टिंग में बैठे हुए हैं, तो वो लोग परेशान ना हो कि भाई हमें डील्स नहीं मिली, हम ये हो गया वो हो गया। तो आप लोग, उनको मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग कम पैसे दे के मामला सॉर्ट आउट करके बैठे हुए हैं, दैट्स इनफ। आपने जो फैसला कर लिया वो ज़बरदस्त था। आपने कम पैसे में मामला सॉल्व करा लिया, डिस्काउंट के साथ आपने कम पैसे में डेवलपमेंट चार्जेस दिए और अपना प्लॉट लेके बैठे हुए हैं। टाइम लगेगा, टाइम अर्ली बर्ड में भी लगेगा। ये नहीं है कि आपको ये कुशादा गलियां मिल गई हैं तो अभी यानी कि आपको प्रॉफिट हो जाएगा, पैसों की बारिश हो जाएगी, कुछ भी नहीं है भाई। अभी सिर्फ और सिर्फ आपको मामला सॉर्ट आउट करना है। जिसकी फ़ाइल में पेमेंट गई हुई है वो बेचारा बैठा हुआ है, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है। कंपनी ने उनके लिए कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा। प्लॉट सबके कैंसिल हैं, या तो फिर सब 0-0 होते हैं, या अर्ली बर्ड में आना पड़ता है, साउथ बी में। अब इस साउथ बी में स्टार्टिंग वाले एरियाज़ में जिन लोगों ने प्लॉट लेना था, पिछले 3-4 महीने से एक जो है ना वो मुहिम चला रहा था कि जिन लोगों ने अब पेमेंट करनी है करे, या तो इस साउथ में कहीं सेट हो जाए या फिर अर्ली बर्ड में। तो जो लोग इस साउथ में सेट हो गए, अब अभी लोकेशन जो है ज़रा पीछे मिलती है, जो कि मैं उसके हक़ में नहीं होता। मोस्टली जो 5 मरला की बात की जाए तो मैं उसमें हक़ में नहीं होता कि भाई वो आप फुल पेमेंट करके साउथ में लो, बिकॉज उसकी थोड़ी सी लोकेशन जो है वो ओब्वियसली बात है अब अच्छी नहीं मिल रही। लेकिन साफ ज़ाहिर जब बजट को देखा जाए तो फिर जो बंदे अर्ली बर्ड में नहीं कन्वर्ट करा सकते, तो उनका बजट ज़रा लो होता है, तो वो लोग जो है ना वो अब इस साउथ में बी में कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट करते हैं, गुजारा करते हैं। लेकिन जिसके पास सरमाया है वो आए। अगेन अगर बात की जाए कि एग्जिट प्लान कब मिलेगा अर्ली बर्ड में इन प्लॉट्स के ऊपर या एनी डील के ऊपर, तो वो अप्रोक्सीमेटली 1.5 से 2 साल का टाइम पीरियड है। वो एक नेचुरल पीरियड है।
लोगों ने आना है, आबाद होना है। जब इनका रेट्स आसमान पे जाएगा फिर जाके लोग इस साउथ में जाके शिफ्टिंग करेंगे। पहले अर्ली बर्ड चाहे रेलवे अंडरपास बन जाए, चाहे वहाँ पे जाके वो फ्री का कुछ भी खोल दें, उसकी मार्केट वैल्यू बेहतर नहीं हो सकती जब तक पहला ब्लॉक डेवलप ना हो। ये एक नेचुरल फिनोमेना है, इसमें हर बंदे की साइकी यही होती है कि पहले पहले एरिया में जाके वो अपना घर बनाए। खैर अच्छे की उम्मीद करते हैं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से दुआ करते हैं 2025 हमारे रियल एस्टेट के लिए अच्छा साबित हो, और उम्मीद करता हूँ कि हम सब लोगों के लिए कामयाबी और कामरानी का साल हो। अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।